हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है एटीट्यूड बस के.R.P गेमिंग पर। तो आज मॉन्स्टर ट्रक वर्सेस बाइक होने वाला है, तो हम चढ़ा के देखते हैं। तो सब देख सकते हैं बाइक मॉन्स्टर ट्रक से टकराई हुई है और नीचे से निकल गई। अब हम दोबारा कोशिश करेंगे। तो पहले ऊपर लेके चलते हैं, फिर वहाँ से लाएंगे। तो ऑटो से ज़्यादा मजबूत बाइक है। तो उसका बैंड वाला बज रहा है, बाइक का दबी पड़ी है दोनों टायरों के बीच, तभी से कुछ नहीं हो रहा है। तो ये नहीं हो पाया। दोस्तों ये हम मर गए अपना शो दिखाने के चक्कर में। बाय गाइस।